आज मेरी बाइक का भाई क्लच बार टूट गया था, इसलिए मैं पुराना वाला क्लच बार निकाल के घर के ऊपर रख देता हूँ। तो स्वागत है आपका दोस्तों मेरे छोटे से मिनी ब्लॉग में। बहुत दिनों बाद मैं देखता हूँ भाई सुखना में भाई सो रही है खटिया पर, और आज मेरा दोस्तों पेट भी दिख रहा है 2-3 दिनों से, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था। फिर मैं धोने लगता हूँ धुलते ही, क्योंकि जूते बहुत ही गंदे हुए थे। सुखाने के बाद छत पर से नीचे आ जाता हूँ फटाफट से। मैं जाता हूँ फिर फार्म हाउस पे, जहाँ पे पापा ने मुझे काम के लिए बुलाया था। काम इतना था भाई, ये मटका भर के रखना था बस। फिर मैं जाता हूँ दुकान पर, जाके अपनी गाड़ी का भाई अपन बाहर डलवा लेते हैं कलच वाला आज। इसलिए बार मैं जाता हूँ घर की तरफ, जहाँ पे लकड़ वग्गा मिल जाता है, और बोलता है भाई पे चलते हैं। जहाँ पे खेत पाने के बाद ये लकड़ वग्गा तो सोने लगता है, मोबाइल भी देख रहा था। फिर इतनी दोपहर में बोलता है कि भाई चलो घर चलते हैं, तो हमें भरी दोपहर में आना पड़ता है घर।